So in the last class we see about the differential equations, order and degree find out करे थे problems का, और बाद में क्या देखे थे अपन, formation of differential equation करो दिए तो उसके अंदर how many arbitrary constants are there, okay, उतने times अपन क्या करना है, differentiate अपन कर सकते हैं, और उससे अपन क्या करते हैं, we are forming a differential equations, okay. So now we see about our some problems on this. That is forming the differential equations. Form differential equation of following curves. जो भी curves आपको दे रहा है, okay? उससे अपन क्या करना है? Differential equation form करना है. Form the differential equations of the following curves. Okay, now I'm here taking one curve is. Y square is equal to x plus c whole cube. ये करो है, इसका differential equation form करना है. इसमें how many arbitrary constants are there? Only one. Whatever that, c. तो कितने बार इसको derivative आप कर सकते हैं? Only one time derivative करके c को eliminate करना है. Okay? तो उसके लिए this is your equation one. Now we are differentiating with respect to x. Only one time you have chance differentiate. तो y square का क्या होता है? 2y dy by dx is equal to इधर x cube form में है. So 3 into x plus c whole power 3 minus 1. फिर इसका inner derivative x का derivative 1 c का 0. This is बस हो गया सर. But c eliminate हुआ क्या? नहीं हुआ है. C बोले तो C especially C नहीं जाता है, but x plus C को जा सकते हैं अपन. X plus C यहाँ से निकाल सकते हैं अपन. कैसा? Since from one, you see there, first equation y square or x plus C whole cube is equal to y square or x plus C is equal to क्या होता है? ये power 3 उधर गए तो power कितना होता है? 2/3 होता है. Ratio को इसमें फ्रैक्शन में जाता है ना, ये इधर का पावर 3 उधर क्या बनेगा? 1/3 बनेगा, 2 × 1/3. तो x plus c प्लेस में क्या लेंगे अपन? 2y dy by dx is equal to 3 into ये जो x plus c अंदर जो है वो प्लेस में y raised to 2/3 ले रहे. अगेन व्हाट इज देयर? होल स्क्वायर y raised to 2/3, ओके ना. So x plus c is equal to क्या ले रहे अपन? X plus c is equal to y raised to 2/3. Okay, this is. तो अभी क्या करने का आपने को? और already you know क्या करते हैं आप इधर? आपको पता है कि by 3 हो रहा है सर इधर. 2y dy by dx is equal to इधर 3 into y raised to 4/3 हो रहा है. ये आपका differential equation, okay, but differential equation में fractions powers है, fraction power रहे तो उसको eliminate करने का. Fraction power है ना, उसको eliminate करना है. बोले तो ये power fraction 4/3 है ना, 3 को eliminate करना है. उसके लिए क्या करेंगे? By 3, 3 को eliminate करना बोले तो दोनों side क्या करना पड़ेगा? Cubing, okay, so cubing on both sides. Cubing on both sides. So what you are getting here? क्या होता है? 2 cube 8 y cube. Next dy by dx is equal to इधर 3 cube 27 y raised to 4/3 का cube. ये 3 क्या हो रहा है? Cancel हो रहा है. Okay. So at last what you are getting? 8y cube dy by dx this side. और उधर कितना है सर? 27y raised to 4. कितना है? 27y raised to 4. दोनों साइड y cube get cancelled. Okay. Now what is the last equation? 8 dy by dx. ये 27 किधर लिखिए हो? Minus 27y. Y है ना इधर? Y cube cancel हो गया. Single y is there. Equal to 0. Now this is your differential equation. Check out.
अरे यार क्या हो गया? क्यूबिंग, ओके ओके, इधर 2 क्यूब 8, वाई का क्यूब वाई क्यूब, ओके, डी वाई बाय डी एक्स का भी क्या होता है, क्यूब होता है, यस करेक्ट है सर, डी वाई बाय डी एक्स का भी क्या होता है, होल क्यूब होता है. नेक्स्ट कम्स टू अनदर वन. So what you are doing here, forming the differential equation. Differential equations को form करना है for given curves. Y is equal to c1 e raised to y is equal to c1 e raised to 5x plus c2 e raised to minus 5x. Y is equal to c1 e raised to 5x plus c2 e raised to minus 5x. Okay, so what you will do, same again, either C1, C2 are arbitrary constants, 1, 2, अभी भी given equation 1 ले लो, दो arbitrary constant है, तो आपको दो chances है derivative करने के लिए, इसको दो बार derivative करके C1 eliminate करना है, C2 eliminate करना है, okay, तो first time differentiating, differentiate with respect to x, y का derivative dy by dx, C1 into e raised to 5x का derivative, e power x only, but x plus में 5x है, 5x का inner derivative 5. Next, C2 into e raised to minus 5x का minus 5x, फिर उसका inner derivative minus 5. Okay ना, this is. तो actually इधर क्या हो रहा है, what we are getting, minus 5 common ले सकते हैं अपन. Actually ये जो function है, e raised to 5, e raised to minus 5. फिर और एक बार डेरिवेटिव करें तो भी वही फंक्शन दिख रहा है सर, e raise to 5 ही दिख रहा है, इधर e raise to minus 5 ही दिख रहा है, ओके ना, तो और एक बार डिफरेंशिएट करेंगे इसको, अगेन आई एम डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू x, टू टाइम्स अपन डिफरेंशिएट कर सकते हैं, एक्चुअली है कि एक आर्बिट्री कांस्टेंट को एलिमिनेट करना है, बट अपन कुछ नहीं कर सकते इधर आर्बिट्री कांस्टेंट, तो अपने उसके लिए क्या कर रहे हैं, और एक बार डेरिवेटिव कर रहे हैं, देखेंगे बाद में क्या होता है, d स्क्वायर y बाय, बट डिफरेंशिएट करने से पहले कंपलसरी इक्वेशन लेने का, क्योंकि यूज होता है किधर भी यूज होता है वो. हाँ चलो इसका डेरिवेटिव ले लो, कांस्टेंट 5c1 साइड में ले लो, 5c1, हाँ e raise to 5x का डेरिवेटिव e raise to 5x, फिर 5 का डेरिवेटिव 5, नेक्स्ट minus 5c2 साइड में, e raise to minus 5x का डेरिवेटिव e raise to minus 5x, अगेन minus 5x का इनर डेरिवेटिव minus 5. ओके इसमें 5 into 5 25 वी आर गेटिंग कॉमन, व्हाट इज द रिमेनिंग, यू नो c1 e raised to 5x, इधर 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 क्या होता है, माइनस इनटू माइनस प्लस, 5 into 5 25 कॉमन, व्हाट इज द रिमेनिंग, c2 e raised to minus 5x, मींस इट इज इक्वल टू आवर फर्स्ट इक्वेशन, व्हाट इट इज, y होता है, क्या होता है, y होता है, बोले तो d स्क्वायर y बाय dx स्क्वायर is equal to 25 into y, इसका sum, this is from first equation, see एक ही बार constant 1 and constant 2 दोनों भी eliminate हो गया,
ओके बट कैसा कौन सा प्रॉब्लम को होता है, सेम फंक्शंस उसका डेरिवेटिव वही होना चाहिए, नहीं तो साइन का कॉस, कॉस का साइन, वो मॉडल में रहे तो भी हो सकता है. ओके सो 25y को इधर लेके आओ, सेकेंड ऑर्डर माइनस 25y इज इक्वल टू जीरो बी द रिक्वायर्ड डिफरेंशियल इक्वेशन. चेकआउट, सो ये जो मॉडल जो है, दिस मॉडल, ये मॉडल के लिए शॉर्ट फॉर्म भी है सर, व्हाट अबाउट दैट, y इज इक्वल टू सम कांस्टेंट a इनटू e रेज टू mx प्लस b इनटू e रेज टू nx, y इज इक्वल टू a इनटू e रेज टू mx प्लस b इनटू e रेज टू nx, ये फॉर्म में रहे तो क्या करना है अपने को, इसको a और b एलिमिनेट करना है, तो डायरेक्टली इसका डिफरेंशियल इक्वेशन अपन ले सकते हैं, बोले तो फॉर एंट्रेंस ओनली. ओके ये तो पता है कि ए एंड बी दो आर्बिट्री कांस्टेंट, तो सेकेंड ऑर्डर आएगा आपको, कौन सा आता है, सेकेंड ऑर्डर, सो डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर माइनस, एक याद रखो माइनस प्लस माइनस, ये एम एंड एन जो है ना उसका सम, एम प्लस एन इंटू सेकेंड ऑर्डर के बाद फर्स्ट ऑर्डर dy by dx, फिर प्लस अगेन क्या आएगा आपको, प्लस आएगा, ओके प्लस m into n, ये दोनों का प्रोडक्ट m into n मल्टीप्लाइड बाय y इज इक्वल टू जीरो, दिस इज योर फॉर्मूला शॉर्ट फॉर्म. क्या करना है, सेकेंड ऑर्डर माइनस प्लस, प्लस रहता नहीं है, प्लस माइनस प्लस ऑल्टरनेटिव वो ध्यान में रखने का. ओके दो a into e raised to mx plus b into e raised to nx रहे तो अभी ये प्रॉब्लम देखो ना, अभी का जो प्रॉब्लम है कौन सा प्रॉब्लम था अपना, y square is y is equal to c1 e raised to 5x c2 e raised to minus 5x, सेम प्रॉब्लम ले रहा हूँ अभी का क्योंकि आंसर चेक करने के लिए. तो क्या होता है सर, इसका डिफरेंशियल इक्वेशन डायरेक्टली लिख सकते हैं अपन, सेकेंड ऑर्डर डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वेयर, ओके डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वेयर एंड माइनस एम प्लस एन, एम प्लस एन व्हाट इज एम, फाइव प्लस व्हाट इज एन, माइनस फाइव मल्टीप्लाइड बाय डी वाई बाई डी एक्स, ऑर्डर कम कर रहे हैं पास, प्लस एम इंटू एन, एम बोले तो फाइव, एन बोले तो माइनस फाइव इंटू वाई इज इक्वल टू जीरो. ओके ना, नाउ चेक आउट डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर, इधर क्या हो रहा है, माइनस फाइव प्लस फाइव कैंसल, तो डी वाई बाई डी एक्स जीरो हो रहा है, और इधर क्या हो रहा है, माइनस फाइव इंटू फाइव माइनस 25y इक्वल टू जीरो. नाउ चेक आउट बोथ द आंसर्स. ओके so comes to next problem, we have c1x cube plus c2y square is equal to 5. What do you know, क्या करना है इसको अपन, differentiate करके constant c1 c2 eliminate करके, और क्या करना है, what do you do, क्या निकालना है सर, उसका differential equation form करना है. okay so differentiate with respect to x, तो c1 x क्यूब का डेरिवेटिव 3x स्क्वायर प्लस c2 y स्क्वायर का डेरिवेटिव 2y dy by dx एंड 5 का कांस्टेंट का डेरिवेटिव 0, दिस इज सेकंड. तो और एक बार डेरिवेटिव कर सकते हैं ना अपन, ओके ना और एक बार डिफरेंशिएट कर रहे हैं सर अपन, डिफरेंशिएट विथ रेस्पेक्ट टू x, और एक बार तो कितना हो रहा है, c1 3x स्क्वायर, x स्क्वायर का डेरिवेटिव 2x इनटू 3 6x प्लस c2, ओके c2 इधर 2y dy by dx, 2y एक फंक्शन ले लो, dy by dx को एक फंक्शन ले लो, uv करना पड़ता है,
है ना. सो फर्स्ट फंक्शन टू बाई सेम एज इट इज, सेकेंड फंक्शन डी वाई बाई डी एक्स का डेरिवेटिव डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर प्लस फर्स्ट फंक्शन टू वाई का डेरिवेटिव टू इंटू डी वाई बाई डी एक्स एंड सेकेंड फंक्शन डी वाई बाई डी एक्स सेम एज इट इज इक्वल टू जीरो भी है उधर, उसका भी डेरिवेटिव क्या होता है, जीरो होता है. चेकआउट. सो एक्चुअली इधर क्या है, थ्री इक्वेशंस है, वन टू थ्री, मालूम है ना. ये थ्री इक्वेशंस क्या है, एक्चुअली वी हैव टू एलिमिनेट द कॉन्स्टेंट्स, वी हैव टू एलिमिनेट द कॉन्स्टेंट सी वन एंड सी टू फ्रॉम थ्री लीनियर इक्वेशंस. देखे थे ना अपन मैट्रिसेस में. ओके, सो मैट्रिसेस में क्या होता है, इसका थ्री इक्वेशंस का कॉन्स्टेंट सी वन सी टू सी वन सी टू सी वन सी टू, ओके, आपको एलिमिनेट करना है तो इसका डिटर्मिनेंट शुड बी जीरो होता है, मालूम है ना. एलिमिनेट सी वन सी टू, ओके, एलिमिनेट सी वन सी टू कब होता है वो, इसका डिटर्मिनेंट सी वन कॉन्स्टेंट है, सी वन कॉन्स्टेंट कितना है सर, कोएफिशिएंट एक्स क्यूब, सी टू कोएफिशिएंट कितना है वाई स्क्वेयर, जरा सेकंड का बहुत बड़ा आएगा इसीलिए, एंड कॉन्स्टेंट कितना है फाइव, ओके ना, उसका डिटरमिनेंट वैल्यू इज इक्वल टू जीरो. आप फाइव इधर लेके आओ, नेगेटिव फाइव भी आप ले सकते हैं. ओके, नेक्स्ट सेकंड वन, थ्री एक्स स्क्वेयर सी वन कोएफिशिएंट सी टू कोएफिशिएंट टू वाई डी वाई बाई डी एक्स एंड कॉन्स्टेंट जीरो. ओके, सिमिलरली सी वन कोएफिशिएंट सिक्स एक्स इधर 2y, c2 coefficient बोलते हैं पूरा लेना है, 2y second order d square y by dx square plus 2 into dy by dx whole square and here what will be there, zero. ये किसके लिए ले रहे हैं आपको मालूम है, linear equations in two variables, three equations है two variables आपको eliminate करना है, तो what we have उसका coefficients का जो determinant है it should be zero, det निकालना है. डेट आप किधर से निकालते हैं वो भी आपको पता है, किधर जीरो ज्यादा रहेगा वो रो और वो कॉलम को अपन एलिमिनेट करते हैं. सो वी आर एलिमिनेटिंग दिस कॉलम, ये कॉलम को एलिमिनेट करेंगे अपन, है ना. तो एलिमिनेट करें तो क्या होता है सर, फाइव, सो विच इज इक्वल टू फाइव इन टू इसका कॉलम एंड इसका पर्टिकुलर रो कैंसल, प्लस माइनस प्लस, इसका साइन प्लस होता है मालूम है ना, प्लस साइन चेंज माइनस इधर प्लस फाइव लेते हैं अपन. ओके, इसका फाइव का रो एंड फाइव का कॉलम एलिमिनेट. नाउ इसका डिटरमिनेंट थ्री एक्स स्क्वायर इनटू दिस, फाइव इनटू लिया ना अपन, थ्री एक्स स्क्वायर इनटू दिस पार्ट, व्हाट इज दिस, टू वाई सेकेंड ऑर्डर डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर प्लस टू इनटू डी वाई बाई डी एक्स होल स्क्वायर, डी वाई बाई डी एक्स होल स्क्वायर माइनस सिक्स एक्स इंटू दिस वन, दिस इंटू दिस, टू वाई डी वाई बाई डी एक्स, डी वाई बाई डी एक्स, टोटली यहां से लेके यहां तक टोटली मल्टीप्लाइड बाई फाइव एंड डिटरमिनेंट इज इक्वल टू जीरो. चेकआउट, उसका डेट निकाला मैं, थ्री बाई थ्री कॉन्स्टेंट एलिमिनेट हो रहा है वहां से. Then what do you have? So 5 into 3, 15x. एक काम करेंगे, 5 उधर लेके जाएंगे सर, 5 टोटल मल्टीपल है ना, टोटल प्रोडक्ट है, उधर लेके गए तो 0 हो जाता है 5. अब क्या बाकी है अंदर ये मल्टीप्लाई करने का, 3 into 2, 6, x square y, second order, d square y by dx square, 3x square into 2, that is 6x square. dy by dx whole square, okay, minus 6 into 2, 12 xy, dy by dx is equal to 0, check out in this, we don't have any arbitrary constant, that is your option. होना तो 6 common निकाल सकते हैं, कितना है? 6 आता है ना, और कुछ नहीं है सर, ऐसा बोलते x भी आता है, 6 common आता है, x आता है, y नहीं आता, 6x कॉमन आता है.
कितना 6x, चलो 6 निकालो, एक x निकालो, xy सेकेंड ऑर्डर, 6x निकाल रहे सर, 6x निकाल रहे, तो 1x dy by dx whole square, 6 2s are, 1x निकाल रहे, y dy by dx which is equal to 0. So ये किसके लिए है? When three equations in two variables constants, what do you have? C1 C2 means अपने पास x and y में रहता है, तो which values वहां से eliminate करना है अपने को, तो उसका डेट वैल्यू शुड बी इज इक्वल टू व्हाट? जीरो. नेक्स्ट y इज इक्वल टू e रेज टू माइनस 2x, सेम फॉर्म द डिफरेंशियल इक्वेशन. a cos x प्लस b sin x, दिस इज y इज इक्वल टू e रेज टू माइनस 2x into a cos x plus b sin x. And already you have to observe there, it, we have two arbitrary constants, a, b. So how many times we have to differentiate? Two times we have to differentiate. Hai na? Chalo, differentiate karo isko. Toh isko first equation le rahe apan. So differentiate with respect to x. So first derivative क्या होता है? dy by dx is equal to uv करना पड़ता है सर, है ना? u into v किसके लिए? आपको पता है ये x में है, ये भी function, x में भी है ये भी function, तो product of the function derivative, first function same, second function का derivative a into derivative of cos minus sine plus b into derivative of sine cos x, u into derivative of v plus first function same, e raised to minus 2x, sorry first function same लिए थे ना, इधर second function का derivative किए थे, अभी first function का derivative करना है, e power x का derivative same, e power x only and inner derivative minus 2 into what is there, second function same, a cos x plus b sin x, ये है. ओके ना, मैं इधर ले लिया थोड़ा, सेकंड फर्स्ट एंड सेकंड यू वी का. हाँ, और इधर डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू, इसमें कुछ एडजस्टमेंट है सर, व्हाट इज एडजस्टमेंट इज, ये तो सेम एज इट इज, ई रेज टू माइनस टू एक्स माइनस ये फर्स्ट फंक्शन जो है ना, फर्स्ट टर्म यू वी का फर्स्ट टर्म प्लस बी कॉस एक्स, कुछ नहीं कर रहे अपन इसको. हाँ, इसमें क्या है, माइनस टू ई पावर माइनस टू एक्स एंड ये कॉस प्लस बी साइन, आपको दिख रहा है इधर e raise to minus 2x into a cos plus b sin, ये प्लेस में अपन क्या ले सकते हैं, y बोल के ले सकते हैं, since from 1 सीधे
वही ले रहा हूं मैं, माइनस टू के जो साइड में है, प्रोडक्ट में है, दैट इज ओके। हाँ नेक्स्ट, अभी क्या करना है, और एक बार डेरिवेटिव करना है सर। उससे पहले अपन क्या करेंगे, इसको वी आर टेकिंग ए नंबर टू, सेकेंड इक्वेशन। हाँ, सो डिफरेंशिएट विद रेस्पेक्ट टू एक्स। सो डी वाई बाई डी एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर होता है। चलो यू इंटू वी, ओके। सो फर्स्ट फंक्शन यू ई रेज टू माइनस टू एक्स इंटू वी, वी का डेरिवेटिव माइनस ए डेरेट ऑफ साइन कॉस, नेक्स्ट बी इंटू डेरेट ऑफ कॉस माइनस साइन, ओके ना। क्या कर रहे हैं अपन, यू वी कर रहे हैं, इसका फर्स्ट फंक्शन है ना, इसका यू वी करना पड़ता है। तो फर्स्ट फंक्शन ई रेज टू माइनस टू एक्स, ओके, इंटू इसका डेरिवेटिव, सेकेंड फंक्शन का डेरिवेटिव। अभी क्या करेंगे, फर्स्ट फंक्शन का डेरिवेटिव ई रेज टू माइनस टू एक्स, फिर इसका इनर डेरिवेटिव माइनस टू होता है, और साइड में ये सेकेंड फंक्शन सेम एज इट इज, माइनस ए साइन एक्स प्लस बी कॉस एक्स। और क्या है सर, माइनस टू वाई इज देयर, ओके। उसका डेरिवेटिव क्या हो रहा है, माइनस टू इंटू वाई का डेरिवेटिव डी वाई बाई डी एक्स, ओके। अगेन यू सी देयर, ये जो टर्म जो है, ये टर्म इधर का आ रहा है, फिर कब माइनस कॉमन निकाले तो, तो सेकेंड ऑर्डर डी स्क्वेयर वाई बाई डी एक्स स्क्वेयर इज इक्वल टू, इसमें से माइनस कॉमन निकाला मैं, तो व्हाट इज द रिमेनिंग, ई रेज टू माइनस टू एक्स, ए कॉस प्लस बी साइन, ए कॉस प्लस बी साइन इक्वल टू वाई बोल के ले सकते हैं अपन। नेक्स्ट इधर आ जाओ, माइनस टू इंटू ये क्या है सर, ई रेज टू माइनस टू एक्स इंटू माइनस ए साइन एक्स प्लस बी कॉस एक्स, ये किधर तो दिख रहा है आपको, कभी भी मैं बोल रहा था, डिफरेंशिएट करने से पहले, डिफरेंशिएट करने से पहले जो इक्वेशन दे रहे ना अपन, उसमें अपना जो टर्म्स रिपीट होते रहता है, इसलिए ये टर्म तो ऑलरेडी फर्स्ट इक्वेशन रिपीट हो रहा था, ये वाई ले लिया अपन। अभी कौन सा, माइनस टू इंटू ये जो टर्म जो है, इट इज देयर इन सेकेंड इक्वेशन, ई रेज टू माइनस टू एक्स इंटू माइनस ए साइन प्लस बी कॉस एक्स, इसका टर्म है सर। इसको ये क्या लिख सकते हैं अपन, dy by dx माइनस टू वाई इधर लेके आओ, प्लस टू वाई बोल के लिख सकते हैं। क्या लिखेंगे, dy by dx माइनस टू वाई इधर आए तो प्लस टू वाई, इसका ये जो प्रोडक्ट जो है उसका वैल्यू, और साइड में कितना है आपके पास, माइनस टू dy by dx। सो क्या क्या यूज किए इधर, फर्स्ट इक्वेशन यूज किए, बाद में सेकेंड टर्म के लिए सेकेंड इक्वेशन यूज किए, तो व्हाट अबाउट द फाइनल ऑप्शन हियर, सेकेंड ऑर्डर से स्टार्ट हो रहा है, व्हाट इज द सेकेंड ऑर्डर, डी स्क्वायर वाई बाय डी एक्स स्क्वायर, नेक्स्ट फर्स्ट ऑर्डर माइनस टू डी वाई बाय डी एक्स माइनस टू डी वाई बाय डी एक्स, इधर लेके आओ फोर डी वाई बाय डी एक्स, माइनस फोर है ना उधर, इधर आए तो प्लस फोर डी वाई बाय डी एक्स, एंड इधर माइनस फोर वाई माइनस वन वाई दैट इज माइनस फाइव वाई, उधर इधर आए तो प्लस फाइव वाई equal to zero. This is our required differential equation. Check out. ओके, और ये जो मॉडल के लिए वी हैव अगेन फॉर्मूला, शॉर्ट फॉर्म बोले तो ये जो मॉडल जो है ना, अभी अपन जो ले रहे, कैसा है मॉडल, ये ई पावर कुछ एक्स में रहता है और ये कॉस प्लस बी साइन में रहेगा, सो शॉर्ट फॉर्म है सर उसके लिए, वाई इज इक्वल टू ई रेज टू एम एक्स ए इंटू कॉस एम एक्स प्लस बी इंटू कॉस एम एक्स, है ना, सेम वही मॉडल में दिख रहा है, देखो एक बार, ई रेज टू एम एक्स
ओके तो यानी दो आर्बिट्री कॉन्स्टेंट्स है तो इसका डिफरेंशियल इक्वेशन अपन डायरेक्ट ले सकते हैं, सेकेंड ऑर्डर से स्टार्ट होता है और पॉजिटिव नेगेटिव, फर्स्ट पॉजिटिव ऑलवेज नेगेटिव से स्टार्ट होता है, मालूम है ना, पहले पॉजिटिव बाद में नेगेटिव। नेक्स्ट इधर e पावर में जो टर्म है इसको 2 से मल्टीपल का वैल्यू होता है सर, 2m dy by dx, ओके ना। नेक्स्ट माइनस के बाद अगेन अल्टरनेटिव प्लस, और क्या बाकी है, m और n उसका सम ऑफ द स्क्वेयर्स मल्टीप्लाइड बाय y होता है इक्वल टू 0। दिस इज शॉर्ट फॉर्म फॉर दिस टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स। सी देयर e raise to mx minus 2m बनेगा plus m square plus n square। अब यही प्रॉब्लम लेंगे अपन, फॉर एग्जाम्पल यू सी देयर y is equal to e raise to minus 2x, what is there, a cos x plus b sin x, ओके इधर कंपैरिजन करें तो m is equal to minus 2 एंड कंपैरिजन करें तो cos nx, n n बोले तो कुछ भी नहीं है सर, तो n is equal to 1x, 1 होता है, m is equal to minus 2 एंड n is equal to 1, तो क्या लेंगे अपन, सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन से स्टार्ट करो, d स्क्वायर y by dx स्क्वायर माइनस 2 इंटू m, 2 इंटू माइनस 2 माइनस 4, ऑलरेडी माइनस है ना, प्लस 4 dy by dx एंड प्लस ऑफ m स्क्वायर प्लस n स्क्वायर, स्क्वायर सर 2 स्क्वायर 4 प्लस 1 स्क्वायर 5 इंटू y इक्वल टू 0। चेक आउट विथ योर आंसर, सेकेंड ऑर्डर 4 dy by dx प्लस 5y।